क्या आप इस टर्म के बारे में जानते हैं? गाइनैंड्रोमोर्फोस। आप ये तो जानते हैं कि कुछ ह्यूमंस ऐसे होते हैं जिनमें मेल या फीमेल करैक्टर दोनों होते हैं। जैसे कोई फीमेल मेल की तरह एक्ट करती है और जैसे कोई मेल फीमेल की तरह एक्ट करता है। सिमिलरली चिकन में भी ऐसे ही होता है, पर इसमें थोड़ा चेंज है। जो ह्यूमन होते हैं उसमें ये करैक्टर कहीं भी हो सकता है, पर जो चिकन होते हैं उनमें हाफ मेल होता है और हाफ फीमेल होता है, यानी कि हाफ बॉडी तो उनकी मेल की होती है और हाफ बॉडी फीमेल की होती है। सो जो चिकन हाफ मेल और हाफ फीमेल होगा उसी को गाइनैंड्रोमोर्फोस कहते हैं।